नमस्कार दोस्तों, सभी दर्शकों का कुमार रिपेयरिंग हाउस में स्वागत है। दोस्तों आज हमारे पास एक आहूजा की एम्पलीफायर रिपेयर के लिए आई है और जिसका मॉडल आप सब देख सकते हैं दोस्तों। SSA 250 वाट की एम्पलीफायर है और इसमें दोस्तों शॉर्टिंग की प्रॉब्लम देखने को मिला है, जिसकी वजह से हमें रिपेयर करना है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू से अंत तक देखिए। वीडियो अगर आप सभी को अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम सीरीज लैंप के जरिए इसे हम टेस्ट करके आप सभी को हम दिखाते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो जैसे ही हम दोस्तों इसे सीरीज लैंप पर लगाते हैं दोस्तों, तो बल्ब हमारी जलने लगती है, लेकिन एम्पलीफायर पर कोई भी लाइट जलता हुआ नहीं दिखाई देता है। देख सकते हैं दोस्तों, ये हमारी दोनों बत्ती है जो कि अभी नहीं जल रही है, लेकिन दोस्तों एम्पलीफायर पर लाइन जैसे ही हम देते हैं दोस्तों, सीरीज लैंप जलने लगती है, यानी कि फुल शॉर्टिंग है। तो फुल शॉर्टिंग को हम कैसे रिपेयरिंग करेंगे, तो चलिए दोस्तों वीडियो को एंड तक देखिए, बने रहें। और आज कम्प्लीटली हम जानकारी देंगे जिसकी मदद से आप किसी भी एम्पलीफायर को रिपेयरिंग कर सकेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों, अगर आपकी एम्पलीफायर मशीन पर ऐसी शॉर्टिंग हो जाती है तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ देख सकते हैं मेटल डायोड जो लगा हुआ है, इस मेटल डायोड को सबसे पहले चेक करना है। तो दोस्तों कैसे चेक करना है दोस्तों, जो हमारी ट्रांसफार्मर से दो वायर जो लीड निकलती है, उस लीड की जो कनेक्शन होती है दोस्तों, ये कनेक्शन यहाँ हमें एक प्रोब को रखना है इस तरह से, ठीक है। और दोस्तों मल्टीमीटर को जो है कंटिन्यूटी पर सेट कर देना है, ठीक है। तो ऐसे कंटिन्यूटी पर हम सेट कर चुके हैं। चलिए हम नज़दीकी से दिखाने की कोशिश करते हैं दोस्तों। हम बोर्ड को साइड कर लेते हैं और कैमरे को हम थोड़ी सी नज़दीकी कर लेते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों, मल्टीमीटर आप सभी को दिख रहा होगा और इस तरह से हम रखेंगे अच्छी तरह से। और दोनों प्रोब को दोस्तों जैसे ही टच करेंगे तो हमें बीप की आवाज़ सुनाई देना चाहिए, जो अभी सुनाई दे रही है। और हम जैसे ही एक ब्रिज एक्टिफायर जो डायोड है दोस्तों, डायोड के एक प्रोब को हम इस तरह से रखेंगे और यहाँ पॉजिटिव सिरा पर हम जैसे टच करेंगे दोस्तों, यहाँ अगर हमारी बीप की आवाज़ सुनाई देगी तो इस रीजन में समझ जाना चाहिए कि ये जो ब्रिज एक्टिफायर डायोड है दोस्तों, ये शॉर्ट हो चुका है। तो दोस्तों अगर ये पॉजिटिव है, अगर पॉजिटिव तरफ से शॉर्टिंग नहीं बता रहा है तो दोस्तों इसमें शॉर्टिंग नहीं है, लेकिन अगर दूसरे पर किसी भी शॉर्टिंग होगी दोस्तों तो इस तरह से चेक करना है। अब दूसरी प्रोब पर इस तरह से रखना है और माइनस को इस तरह से टच करना है। तो दोस्तों देख सकते हैं हमें कुछ रीडिंग शो हो रही है मल्टीमीटर पर। तो दोस्तों इस रीजन में हमें समझ आना चाहिए कि ये जो डायोड है दोस्तों, ये बिल्कुल सही है। यहाँ जो कंडेंसर लगा हुआ है, इस कंडेंसर को भी हमें चेक करके देखना है। तो देख सकते हैं कंडेंसर पर भी हमारी कुछ रीडिंग शो हो रही है। तो दोस्तों समझ जाना चाहिए ये भी कंडेंसर जो है हमारी, ये भी बिल्कुल सही है। लेकिन दोस्तों फॉल्ट है कहाँ, तो दोस्तों जब भी मशीन को रिपेयरिंग करेंगे तो दोस्तों स्टेप बाय स्टेप एक एक करके सभी को चेक करते जाना है। तो दोस्तों चलिए आज हम दिखाते हैं दोस्तों, ये मशीन को जो है रिपेयरिंग करके दिखाएंगे। ये थोड़ी सी लंबी वीडियो हो सकती है, लेकिन अगर इस वीडियो को आप सब अंत तक देख लेते हैं तो 110% गारंटी लेते हैं किसी भी एम्पलीफायर रिपेयरिंग कर सकेंगे आप। तो दोस्तों सबसे पहले हम इसे चेक किए, ये सही है। दूसरी बार हम इसे चेक किए, ये भी सही है दोस्तों। तीसरी बार जो है दोस्तों, ये ड्राइवर बोर्ड जो देख रहे हैं, इसे हमें ओपन करना है। तो चलिए हम इसे ओपन करके सबसे पहले चेक करते हैं। यहाँ भी प्रॉब्लम हो सकता है। यहाँ जो दोस्तों 3055 की ट्रांजिस्टर लगी हुई रहती है और किसी किसी में दोस्तों 4007 की ये ट्रांजिस्टर लगी हुई रहती है। लेकिन चलिए दोस्तों हम इसे ओपन करके देखते हैं इसमें कौन सा ट्रांजिस्टर इसमें इस्तेमाल किया हुआ है। तो सबसे पहले यहाँ जो नट लगी हुई है इसे हम ओपन करते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों ड्राइवर बोर्ड हमारी जो है ये खुल चुका है। और इसमें देख सकते हैं दोस्तों, जो ट्रांजिस्टर हमने आप सभी से पहले बता चुके हैं, इसमें दो तरह की ट्रांजिस्टर लगी हुई रहती है, जो कि हम पहले भी चेक कर चुके हैं। 250 वाट एम्पलीफायर मशीन में अधिकतर हमें 3055 की ट्रांजिस्टर देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ दोस्तों देख सकते हैं यहाँ 4007 की ये ट्रांजिस्टर लगी हुई है, जो कि आप सबको वीडियो के माध्यम के द्वारा आप सबको दिख रहा होगा। तो चलिए हम इसमें चेक करने की कोशिश करते हैं। तो अभी भी जो मल्टीमीटर है हमारी दोस्तों, ये मल्टीमीटर को आप लोग फॉलो करेंगे। इसे कंटिन्यूटी मोड पर रख के हमें एक प्रोब को यहाँ रखना है और दूसरी प्रोब को हम इस तरह से चेक करना है। अगर यहाँ भी हमें रीडिंग शो होगी दोस्तों, तो उस रीजन में समझ जाना चाहिए कि ये जो ड्राइवर बोर्ड पर जो ट्रांजिस्टर लगी हुई है ये शॉर्ट हो चुका है, जिसकी वजह से एम्पलीफायर हमारी स्टार्ट नहीं हो रही है। तो देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ भी हम एक प्रोब को हम बीच में रख रहे हैं और दूसरी प्रोब से हम जैसे ही इसे
साइड से टच कर रहे हैं, ये एम्पलीफायर पर हमें कुछ रीडिंग शो हो रही है। इस ट्रांजिस्टर पर देख सकते हैं, यहाँ भी ट्रांजिस्टर पर हमें कुछ रीडिंग शो हो रही है। तो दोस्तों दोनों ट्रांजिस्टर जो है हमारी ये बिल्कुल सही है। अब चलिए दोस्तों यहाँ जो 18 वोल्ट की ट्रांजिस्टर है, यहाँ इसे हम चेक करेंगे। तो यहाँ देख सकते हैं, यहाँ एक बार भी हमें हल्की सी बीप सुनाई दी दोस्तों, और उसके बाद कुछ रीडिंग शो हो रही है, यानी कि ये ट्रांजिस्टर जो है दोस्तों हमारी शॉर्टिंग नहीं है। ये भी ट्रांजिस्टर हमारी ओके है, बिल्कुल ओके है दोस्तों। और यहाँ भी एक 4007 की ट्रांजिस्टर लगी हुई है, इसे भी हमें चेक करना है सेम इसी तरह से। तो यहाँ भी ट्रांजिस्टर जो हमारी है दोस्तों ये बिल्कुल सही है, देख सकते हैं यहाँ भी हमारी रीडिंग शो हो रही है, यानी कि इस ड्राइवर बोर्ड में हमें कोई भी दिक्कत नहीं है। दिक्कत कहीं और है दोस्तों, कैसे ढूंढना है चलिए आज हम फुल इन्फॉर्मेशन देंगे दोस्तों। वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, लेकिन दोस्तों अगर आप सब स्किप करके नहीं देखते हैं तो बिल्कुल आप किसी भी एम्पलीफायर की मशीन जो है दोस्तों रिपेयरिंग कर सकेंगे। तो दोस्तों निवेदन है स्किप ना करें तो ही अच्छा है दोस्तों। स्क्रू हम खोलें, इसे हम फिर से हम लगा देंगे। तो यहाँ हमें सेट कर देना है, ठीक है। और चलिए हम स्टेप बाय स्टेप जानते हैं दोस्तों, किसी भी पार्ट को स्किप ना करेंगे। और हम आप सबको हम बढ़िया वाले तरीका हम अपनाएंगे, जैसे कि नेक्स्ट में हमें क्या चेक करना है दोस्तों। तो दोस्तों आखिरी में जो बचा हुआ है दोस्तों, यहाँ हम मेटल डायोड भी चेक कर चुके हैं, यहाँ कंडेंसर जो लगा हुआ है कंडेंसर भी चेक कर चुके हैं, और इस ड्राइवर बोर्ड पर जितने भी ट्रांजिस्टर लगी हुई है सभी ट्रांजिस्टर को हम चेक कर चुके हैं। यहाँ से हमें कोई भी दिक्कत अभी नहीं दिखाई दे रही है। जो दोस्तों अब सीधे दोस्तों यहाँ जो ट्रांजिस्टर लगी हुई है 3773 की, यहाँ 3 ट्रांजिस्टर लगी हुई है दोस्तों। चलिए हम नज़दीकी से दिखाने की कोशिश करते हैं। यहाँ 3 ट्रांजिस्टर लगी हुई है, इस सब ट्रांजिस्टर को जो है दोस्तों एक एक करके खोल के हमें चेक करके देखना है। तो चलिए दोस्तों इसे भी कैसे चेक किया जाता है दोस्तों, बिना खोले ही आप चेक कर सकेंगे। तो इस तरह से एम्पलीफायर को जो है दोस्तों सीधा खड़ा कर देंगे, ठीक है। और सीधा खड़ा करने के बाद दोस्तों एक एक प्रोब जो है दोस्तों हमें ओपन करके देखना है। तो यहाँ सोल्डरिंग आयरन की सहायता से हम एक एक प्रोब को हम ओपन कर देंगे और यहाँ से हम रिमूव कर देंगे, ठीक है। चलिए हम करके दिखाते हैं। यहाँ ये जो पॉजिटिव है दोस्तों देख सकते हैं, ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव, ये दोनों खुल चुका है। अब दोनों खोलने के बाद दोस्तों हमें मल्टीमीटर को इसे कंटिन्यूटी मोड पर ही रखना है, और यहाँ एक प्रोब को रखना है, ठीक है। और दूसरे प्रोब से हम इस तरह से टच करके देखेंगे। देख सकते हैं दोस्तों यहाँ कुछ रीडिंग शो हो रही है। दोस्तों मल्टीमीटर पर फॉलो करेंगे तो सॉरी दोस्तों मल्टीमीटर आप सबको नहीं दिख रहा है, तो देख सकते हैं ये मल्टीमीटर पर फॉलो करेंगे दोस्तों, यहाँ कुछ रीडिंग शो हो रही है, देख सकते हैं। और इस साइड से भी हम इसे चेक करेंगे इस तरह से, तो यहाँ भी हमें कुछ रीडिंग शो होना चाहिए। देख सकते हैं ये रीडिंग शो हो रही है, यानी कि फुल गारंटी है दोस्तों। ये ट्रांजिस्टर जो लगी हुई है ये बिल्कुल सही है। तो हमें दोबारा फिर से उसे सॉल्व कर देना है दोस्तों। जो तरीका हमने बताया दोस्तों इससे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों अब जो तरीका हम दिखाने वाले हैं दोस्तों इसका इस्तेमाल करेंगे तो दोस्तों फिर भी आप पता कर सकते हैं। तो दोस्तों क्या करना है, सभी ट्रांजिस्टर की जो दोस्तों नट होती है दोस्तों कलेक्टर वाली, वो कलेक्टर वाली जो कनेक्शन होती है इसे हम ओपन कर देंगे एक एक करके, ठीक है। और इस तरह से हम साइड पर एक एक करके नट को हम खोल देंगे, और फिर से हम दोबारा जो है दोस्तों एक साइड की जितने भी ट्रांजिस्टर लगी हुई थी सभी की कनेक्शन हम एक वायर को खोल चुके हैं। अब एक वायर को जब खोल देंगे हम दोस्तों, उसके बाद क्या करना है, हमें एम्पलीफायर पर फिर से हम दोबारा कनेक्शन करके देखना है। तो ये एक साइड की कनेक्शन जो तीनों नट होती है दोस्तों उसे हम खोल के रेडी कर चुके हैं। ये कलेक्टर वाली कनेक्शन हम खोल के रेडी कर चुके हैं। अब क्या करना है दोस्तों, एम्पलीफायर पर फिर से दोबारा पावर दे करके देखना है। तो ये सीरीज लैंप है, देख सकते हैं, और यहाँ जैसे ही हम टच करेंगे
देख सकते हैं दोस्तों बल्ब हमारी अभी भी जल रही है, यानी कि जो प्रॉब्लम है दोस्तों इस साइड नहीं है, वो दूसरे छोर पर जो ट्रांजिस्टर लगी हुई है उस साइड है। तो चलिए हम वहाँ भी चेक करके देखेंगे। इससे पहले क्या करना है दोस्तों, ये जो ट्रांजिस्टर की जो कलेक्टर वाले कनेक्शन हम खोले हैं दोस्तों, इसे फिर से हमें सेट कर देना है दोबारा। तो हम फिर से दोबारा इसे सेट कर देंगे, इस तरीके से हम सेट कर देंगे। और फिर से हम दूसरी तरफ जो है, दूसरी तरफ 3 ट्रांजिस्टर लगी हुई है, उस साइड भी हमें चेक करके देखना है। ऐसे हम घुमा लेंगे। और क्या करना है दोस्तों, फिर से हमें जो कनेक्शन वाली वायर है दोस्तों, ये कनेक्शन वाली कलेक्टर वाली कनेक्शन जो वायर है दोस्तों, इसे हम कनेक्शन को रिमूव कर देंगे इस तरह से। चलिए हम नज़दीकी से दिखाने की कोशिश करते हैं दोस्तों कनेक्शन को कैसे रिमूव करना है। तो इस तरह से अगर रिमूव कर देते हैं हम, तो एम्पलीफायर की जो कनेक्शन होती है प्लस वाली दोस्तों, वो प्लस वाली वायर कनेक्शन कट जाती है। तो अगर ट्रांजिस्टर आपकी शॉर्ट होगी दोस्तों, इस तरह से कनेक्शन वाली ये कलेक्टर वाली जो कनेक्शन होती है ये पॉजिटिव दोस्तों, ये ट्रांजिस्टर से ओपन कर देना है, ठीक है। और जो स्क्रू लगी हुई है, इस स्क्रू को हमें साइड करके रख देना है इस तरह से। यहाँ जो स्क्रू लगी हुई थी दोस्तों कलेक्टर के साथ, उसकी जो नट होती है दोस्तों, वो नट को बाहर निकाल देंगे। और सीधे दोस्तों आप जो है एम्पलीफायर को फिर से दोबारा पावर दे करके देख के चेक कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, सीधे जो है दोस्तों सभी कलेक्टर वाली जो कनेक्शन होती है, सभी की हम कनेक्शन को रिमूव कर देंगे। और दोबारा हम फिर से पावर दे करके आप सबको हम दिखाएंगे एम्पलीफायर को रिपेयर करके। तो दोस्तों वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, लेकिन दोस्तों आप सभी से बार बार निवेदन है दोस्तों, वीडियो को स्किप करके नहीं देखिएगा, वीडियो को फुल देखिए। वीडियो पर अगर आप सबको कुछ भी सीख मिलता है तो ही चैनल को सब्सक्राइब करना है और वीडियो को लाइक करना है। तो दोस्तों आप ये वीडियो बनाने में हमें कम से कम 2 से ढाई घंटा लगा है दोस्तों, और आप सबको दिखाने की कोशिश करते हैं हम, जैसे कि आपके पास अगर ऐसी एम्पलीफायर आती है दोस्तों, तो आपके कम समय में आपके एम्पलीफायर बन जाए। तो देख सकते हैं दोनों रिमूव कर चुके हैं और तीसरा भी रिमूव कर चुके हैं, ठीक है। तीनों हमारे ट्रांजिस्टर जो है दोस्तों ओपन हो चुका है, और तीनों की कलेक्टर वाली कनेक्शन जो है दोस्तों हम रिमूव कर चुके हैं, कहीं पर भी टच नहीं है। और इस तरह से स्क्रू वायर सभी को हम बाहर निकाल चुके हैं। अब क्या करना है दोस्तों, एम्पलीफायर पर फिर से हमें पावर दे करके देखना है। तो चलिए हम पावर दे करके देखते हैं दोस्तों। अगर ट्रांजिस्टर की प्रॉब्लम है तो एम्पलीफायर पर लाइन आ जाएगी। तो देख सकते हैं दोस्तों सीरीज लैंप हमारी अब धीमा जल रही है। चलिए एम्पलीफायर पर देखते हैं। तो एम्पलीफायर मशीन पर देख सकते हैं दोस्तों हमारी पावर आ चुकी है। तो दोस्तों एक मॉसफेट ख़राब है। अब कैसे पता लगाएंगे दोस्तों मॉसफेट हमारी कौन सी मॉसफेट, तीनों मॉसफेट में से कौन सी मॉसफेट ख़राब है। तो चलिए दोस्तों उसकी भी हम टेस्टिंग करने वाले हैं आज इसी वीडियो में। तो दोस्तों सबसे पहले हम मल्टीमीटर को जो है दोस्तों कंटिन्यूटी मोड पर रखेंगे, और एक एक प्रोब को हम इस तरह से यहाँ जो कलेक्टर वाली कनेक्शन है यहाँ एक प्रोब को रखना है, और दूसरी छोर पर हमें एक एक करके चेक करके देखना है। तो देख सकते हैं दोस्तों चेक करते हैं तो कुछ भी रीडिंग शो नहीं हो रही है दोस्तों। कलेक्टर पर हम एक वायर को फिर से रखेंगे और दूसरी छोर पर हम कनेक्शन करके देखेंगे। तो यहाँ देख सकते हैं दोस्तों कुछ रीडिंग शो हो रही है, यानी कि ये जो ट्रांजिस्टर लगी हुई है ये बिल्कुल सही है। फिर से दोबारा जो है दोस्तों दूसरी छोर पर हम सेम उसी तरह से हम चेक करेंगे। एक छोर पर रखेंगे इस तरह से हम पॉजिटिव वायर को, ये नेगेटिव वायर को, और कलेक्टर पर रखने के साथ साथ हम दोनों प्रोब पर इस तरह से टच करके देखेंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों ये भी ट्रांजिस्टर हमारी दोनों सही है। चलिए बची हुई एक ट्रांजिस्टर है दोस्तों, इसे भी हम चेक कर लेते हैं। तो जैसे हम इसे भी चेक करेंगे दोस्तों एक सेम उसी तरह। तो देख सकते हैं दोस्तों एक प्रोब पर हमें हाफ शॉर्टिंग बता दे रही है दोस्तों। देख सकते हैं ये इस ट्रांजिस्टर पर हम जैसे ही टच करते हैं दोस्तों 343 की सिंबल शो हो रही है रीडिंग। और जैसे हम ऊपर पर हम चेक कर रहे हैं दोस्तों यहाँ हमें 500 प्लस की रीडिंग शो हो रही है। देख सकते हैं दोस्तों 518, यानी कि दोस्तों ये जो ट्रांजिस्टर हमारी नीचे वाली है दोस्तों ये कुछ हाफ शॉर्टिंग है। चलिए हम दोनों प्रोब पर हम नेगेटिव और पॉजिटिव करके देखते हैं।
तो देख सकते हैं दोस्तों ये ट्रांजिस्टर हमारी शॉर्टिंग है। देख सकते हैं दोस्तों ये ग्राउंड और कलेक्टर के साथ टच किया हुआ है। और ये ट्रांजिस्टर जो नीचे वाला ट्रांजिस्टर है दोस्तों ये शॉर्टिंग है। तो इसे हमें ओपन कर देना है और बाकी जितने भी ट्रांजिस्टर है दोस्तों इसे लगा देना है। चलिए हम लगा के दोस्तों एम्पलीफायर को हम आज साउंड टेस्टिंग करके दिखाते हैं। कनेक्शन हम खोले थे पहले नट वाली, और ये दोनों स्क्रू को हम लगा के टेस्टिंग कर चुके हैं। अब क्या करना है दोस्तों, हम मल्टीमीटर के द्वारा जो शॉर्टिंग हमें मिला है इसकी स्क्रू को नहीं लगाना है। अब चलिए दोबारा फिर से हम पावर दे करके इस एम्पलीफायर पर हमें साउंड को टेस्ट करके देखना है। तो चलिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, इसे बॉक्स की कनेक्शन हम कर लेंगे। तो इस तरह से कनेक्शन हो चुकी है। अब हमें क्या करना है दोस्तों, फिर से हमें दोबारा सीरीज लैंप के जरिए ही चेक करना है। तो दोस्तों एम्पलीफायर मशीन पर हमारी जो है दोस्तों पावर आ चुकी है, पावर इंडिकेटर जल रही है। अब क्या कैसे टेस्ट करना है दोस्तों, इस पर हमें कोई भी साउंड को प्ले करके नहीं देखना है, केवल हमें कॉर्ड को लगा के। तो देख सकते हैं दोस्तों इसमें साउंड हमारी निकल रही है, घराघराहट सी आवाज़ आ रही है और लाइट भी हमारी जल रही है। तो दोस्तों ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन था। वीडियो ज़रूर अच्छी लगी हो दोस्तों, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत सारी मेहनत हमें लगी है। तो अगर आई हो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेकर के ऐसे ही। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।